अच्छा, मैं जो है अभी फैंटेक वालों के पास आया हुआ था। ये भाई जो है आप लोगों को वावा सामान देंगे, इनका मैं कॉन्टैक्ट वगैरह डाल दूंगा। और ये जस्ट एक व्लॉग टाइप वीडियो होगी। हमज़ा भाई हमारे साथ है, हमज़ा भट्ट साहब। तो ये कुछ सीरीज़ आई हुई है कीबोर्ड्स की, बी रोल्स के अंदर आप लोगों को नज़र आ जाएगी। तो हमज़ा भाई ज़रा पहले प्राइस रेंज वगैरह दिखाएं और थोड़ा ऊपर करके भी दिखाएंगे कि आप प्राइसिंग वगैरह किस रेंज के अंदर है। ये हमारे पास सबसे मैकेनिकल कीबोर्ड्स हैं, तो और ये न्यू अराइवल है बिल्कुल। और ये 60% में अपने पास जी जी। और ये वाइट एडिशन में भी है। वाइट ये बिल्ड के लिए इस पर तो मैं अलग से बात करता हूँ। ये वाले भाई जो है ना डिटैचेबल वाले हैं, मैक्स फिट ये जो सीरीज़ है। और ये वाला फुल के अंदर है, फुल्ली कस्टमाइजेबल है। ये आप देख सकते हो। कमेंट्स में बताना किसकी अनबॉक्सिंग वगैरह भी चाहिए तो मैं वो भी जो है कर दूँगा ये सारा, और बाकी जो है वो कर लेंगे। और ये भाई मैंने जब बिल्ड बनानी है ना तो ये जो है मैं साथ में करूँगा। ये इसके साथ में डिटैचेबल जो है ना जो आर्म रेस्ट है वो भी आती है, तो बड़ा ज़बरदस्त सीन है। तो हमज़ा भाई ज़रा इनकी रफली प्राइस रेंज बता देंगे क्या प्राइस रेंज कौन सा है ना, ये वाइट वाले में आपको तकरीबन 10 to 12 के अराउंड अबाउट मिल जाएगा। क्योंकि प्राइसिंग एग्जैक्ट इस वजह से भी नहीं बता पा रहे क्योंकि भाई इंपोर्ट के ऊपर बैन है। डेली जो है वो क्या कहते हैं यार रेट्स वगैरह बढ़े हैं। और दूसरा न्यूज़ में ये कहा जा रहा है कि इंपोर्ट जो है वो हो रही है, हालांकि इस तरह से नहीं है। पोर्ट के ऊपर कंटेनर फंसे हुए हैं, मुझे सारा बता रहे थे। तो इनका लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में दे दूँगा। और तो ये सारे सीन वगैरह इनका नंबर होगा, आप इनसे कांटेक्ट वगैरह करके जो है वो डील वगैरह कर सकते हो। वारंटी का कभी कोई मसला है तो ये भी आपको सारा जो है वो वारंटी का गाइड वगैरह कर देंगे। तो ये वही थे सारा कुछ आज का हिसाब किताब। बाकी मुझे इनमें से बताना कोई अनबॉक्सिंग वगैरह, और मैं प्रॉपर इनका जो वेयर हाउस का जो है ना जल्दी से वो ब्लॉग लेके आऊँगा। तो ये वही है आज की वीडियो के अंदर। मैं मिलता हूँ आप लोगों से इनका ही फैंटेक वालों को एक अगला कंट्रोलर अनबॉक्स करते हुए। अल्लाह हाफिज़।